हेलो, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे ऐसे फूड की जो हमें सर्दी और जुकाम जैसी आम बीमारियों से दूर रखेगा। और अगर सर्दी जुकाम अगर हो भी जाता है तो ऐसे कंडीशन में ये मेडिसिन की तरह, दवाई की तरह काम करेगा। तो ये चलिए इस लिस्ट के बारे में बात करते। देखिए इस लिस्ट में कौन कौन से फूड। तो सबसे पहले जिंजर, गार्लिक, हनी, टर्मरिक यानी हल्दी, सिट्रस फ्रूट जैसे ऑरेंज, लेमन, हॉट सूप एनी वेजिटेबल सूप, हॉट टी एंड कोई भी टी जो आपको अंदर से गर्म रखे, पंपकिन सीड कद्दू के बीज, प्रो एंड प्रीबायोटिक फूड, वेजिटेबल जूसेस, बनाना, नेक्स्ट कीवी, ऑल नट्स स्पेशली आमंड, ओट्स मिल, coconut water, and of course seasonal vegetables and fruits, antioxidant rich fruits and vegetable। तो सो गाइज, इन सब फ्रूट एंड वेजिटेबल्स को अपने फूड में शामिल कीजिए। कोल्ड एंड कफ फीवर सीजन से खुद को, अपनी फैमिली को बचाइए। तो गाइज, इस वीडियो में आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, टेक केयर एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।